दोस्तों, एक बार दुबई के क्राउन प्रिंस शेख हमदान कहीं जाने के लिए अपने घर से बाहर निकले और उन्होंने देखा कि उनकी 2.5 करोड़ की मर्सिडीज पर एक चिड़िया के जोड़े ने घोंसला बना दिया है, जिसमें उनका अंडा भी था। उसके बाद क्राउन प्रिंस ने जो किया उसे सुनकर आप प्रिंस के फैन हो जाएंगे। उन्होंने तुरंत यह आदेश दिया कि जब तक उस अंडे में से बच्चे नहीं निकल जाते तब तक उस गाड़ी को कोई हाथ भी नहीं लगाएगा। और उस लग्जरी गाड़ी के चारों तरफ उन्होंने घेराबंदी करके उसकी सुरक्षा में गार्ड्स लगवा दिए। और इतना ही नहीं, इस खूबसूरत पल को कैमरे में रिकॉर्ड करने के लिए कैमरामैन को भी लगवाया, जो कि अंडे से बच्चे निकलने तक होने वाली सारी मोमेंट्स को कैमरे में रिकॉर्ड कर सके। दोस्तों, प्रिंस के इस दरिया दिली के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है।